Shambhunath Group of Institutions, shaping the future. Factor influencing cultivation of the plant. Cultivation means simple meaning kheti karna. Production of the plant, production of the crop, medicinal plant to produce the maximum amount of active constituent. What is the factors which affect the cultivation of the plant? There are two much factors which affect the cultivation of the plant. It affects our plant growth, development, quality, purity, and also secondary metabolites, which is responsible for the therapeutic activity. Secondary metabolites are alkaloid, glycoside, tannins, volatile. These are the secondary metabolites which is responsible for the therapeutic activity. Now, first topic is altitude. Altitude. बहुत से plants ऐसे होते हैं जो कि high altitude पे अच्छा खासा grow show करते हैं. बहुत से प्लांट्स ऐसे होते हैं जो कि लो एल्टीट्यूड पे सी लेवल पे अपना प्लांट ग्रोथ शो करते हैं. ऐसे प्लांट एल्टीट्यूड जो है हमारा प्लांट के ग्रोथ पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट दिखाता है. अगर हम उस प्लांट को जो प्लांट हमारे हाई एल्टीट्यूड पे ग्रो करेंगे अगर उनको हम लो एल्टीट्यूड पे ग्रो कराएंगे तो उसमें हमारा जो एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट है वो भी रिड्यूस हो सकता है. सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स मींस थेरेप्यूटिक एक्टिविटीज भी रिड्यूस हो सकती है. सो एल्टीट्यूड is a major factor which affect the cultivation of the plant. For example, tea, cinchona, eucalyptus, these drugs need high altitude, means above the sea level, high altitude, near about 1000 to 2000 meters. And sena need the low altitude for their growth. Second, temperature. Temperature also affect the growth and development of the plant and also affect the secondary metabolites of the plant. It affect the growth and metabolism of the plant. Means या तो ये growth metabolism को increase करेगा temperature या तो decrease करेगा जिसकी वजह से वो secondary metabolites पे भी effect दिखाएगा. For example, temperature coffee 55 to 70 degree Fahrenheit. Coffee needs the temperature 55 to 70 degree Fahrenheit. Tea needs 70 to 90 degree Fahrenheit for the growth. Second, humidity. Humidity, simple meaning of humidity, amount of the water present in atmosphere. Kitna amount of water present in our atmosphere pe, wo bhi hamara affect karta hai cultivation of the plant. Optimum humidity required for the cultivation of the plant. Next topic, rainfall and irrigation. Rainfall and irrigation. Irrigation means hota hai sichai karna. For the proper growth and development of the plant, there are too much need of the rainfall. But in some cases, excessive rainfall reduction in secondary metabolites by leaching of the water and soluble substrate from the plant. Except xerocultivated plant, means a small amount of the water. Xerocultivated plants are those plants which need the small amount of water for the plant growth. For example, acacia and aloe. जो xerocultivated प्लांट होते हैं उनको स्मॉल अमाउंट ऑफ वाटर की नीड होती है फॉर द ग्रोथ ऑफ द प्लांट. उनको ज़्यादा वाटर की नीड नहीं होती लेकिन ऑलमोस्ट और भी जितने प्लांट हैं उनको हमें रेनफॉल और इरीगेशन हाई अमाउंट में चाहिए. मीन्स वाटर की नीड हाई अमाउंट में चाहिए फॉर द ग्रोथ ऑफ द प्लांट. नाउ लेंथ ऑफ द डे एंड डे लाइट. लेंथ ऑफ द डे एंड डे लाइट ऑल्सो अफेक्ट द ग्रोथ एंड इफेक्ट ऑन द सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स प्रोडक्शन. अगर किसी प्लांट को लॉन्ग टाइम तक लेंथ ऑफ द डे में रखा जाए तो उसकी सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स है तो इंक्रीज होगी या डिक्रीज होगी. सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स मीन ग्लाइकोसाइड, अल्कलॉइड्स, दीज आर द सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द थेरेप्यूटिक एक्टिविटी. फॉर एग्जाम्पल पीपरमिंट. पीपरमिंट को अगर हम लॉन्ग डे कंडीशन में रखें तो वो प्रोड्यूस करेगा मेंथोन, मेंथॉन एंड मेंथोफ्यूरोन. बट अगर उसी को हम पीपरमिंट को शॉर्ट डे मीन्स लेंथ ऑफ द डे उसका कम कर दें तो वो सिर्फ हमको मेथोफ्यूरोन प्रोड्यूस करेगा जिसकी उसकी सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स रिड्यूस हो जाएगी. एंड डे लाइट, जितनी ज़्यादा हम डे लाइट इंक्रीज करेंगे उतना जितना ज़्यादा हम डे लाइट इंक्रीज करेंगे उतना ज़्यादा हमारा सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स इंक्रीज होगा. सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स हमारा उतना ज़्यादा इंक्रीज होगा. तो जितना अमाउंट ऑफ डे हम इंक्रीज करेंगे उतना ज़्यादा सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स इंक्रीज होगा. बेसिकली अल्कलॉइड्स इंक्रीज होगा. नाउ सेकेंड टॉपिक, सॉइल एंड सॉइल फर्टिलिटी. सॉइल जो है उसको न्यूट्रिशन के साथ सपोर्ट, सॉइल जो है हमारा
कल्टीवेशन ऑफ द प्लांट में न्यूट्रिशन के साथ साथ उसको सपोर्ट भी प्रोवाइड करता है. सॉइल के थ्रू मेडिसिन मेडिसिनल प्लांट को हम वाटर, डिफरेंट टाइप्स ऑफ मिनरल्स, इन सबको प्रोवाइड कराते हैं ताकि वो प्रॉपर ग्रो कर सके एंड डेवलप कर सके. सॉइल एंड सॉइल फर्टिलिटी ऑल्सो हेल्प टू डेवलप द फिजिकल, केमिकल एंड माइक्रोबायोलॉजिकल प्रॉपर्टी ऑफ द प्लांट. And soil fertility also increases by the biofertilizers. Now second, fertilizers. Fertilizers, different types of the fertilizers are used for the growth of the plant. Fertilizers जो है वो हमारे प्लांट को न्यूट्रिशन प्रोवाइड्स करता है. और फर्टिलाइजर्स हमारे तीन टाइप्स के होते हैं. प्राइमरी न्यूट्रिशन. प्राइमरी न्यूट्रिशन मीन्स नाइट्रोजन, फॉस्फेट, सल्फर. सेकेंडरी न्यूट्रिशन मीन्स कैल्शियम, सल्फर एंड ट्रेसेस एलिमेंट्स. थर्ड वन इज ट्रेसेस एलिमेंट्स, मैग्नीशियम, आयरन. दीज आर द ट्रेसेस एलिमेंट्स. द सो फर्टिलाइजर्स आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द सिंथेसिस ऑफ अदर कंपाउंड्स एंड इट आल्सो प्रोवाइड द न्यूट्रिशन टू द प्लांट. एंड नेक्स्ट वन इज पेस्ट एंड पेस्ट कंट्रोल. पेस्ट का मतलब, सिंपल सा मतलब होता है अनवांटेड ग्रोथ ऑफ एनिमल आर प्लांट विच डिस्ट्रॉय या डिटोरिएट द प्लांट. वो चीज़ें जो जिसकी वजह से हमारे प्लांट को हानि पहुँचे उसको हम पेस्ट कहते हैं. फॉर एग्जाम्पल, फंजाई, बैक्टीरिया, वेस्ट, इंसेक्ट, नॉन इंसेक्ट पेस्ट. दीज आर द पेस्ट जो हमारे प्लांट को, कल्टिवेटेड प्लांट को डिस्ट्रॉय करते हैं. दीज, यहाँ पे हम डिफरेंट टाइप्स ऑफ मेथड को यूज़ करते हैं जो कि हमारे पेस्ट को कंट्रोल करते हैं. फॉर एग्जाम्पल, मैकेनिकल मैथड, एग्रीकल्चर मैथड, बायोलॉजिकल मैथड एंड केमिकल मैथड. So complete factor affecting cultivation of the plant. Plant hormones, also known as the phytohormones. Phytohormones. Phyto means plant. And hormones means वो hormones जो plant के अंदर synthesize होते हैं उन्हें हम plant hormones कहते हैं. Plant hormones are the organic compound which is intercellular messengers. Vary in low concentration and control the all the physiological function in the plant. Plant hormones जो है हमारा सारे physiological function जो होता है plant में उसको वो control करता है. Means complete life cycle of the plant को हम hormones के through control कर सकते हैं. Plant hormones control करता है physiological function को. कंट्रोल मीन्स, कंट्रोल का सिंपल सा मतलब है या तो वो इनहिबिट करेगा या तो वो रेगुलेट करेगा या स्टिमुलेट करेगा. स्टिमुलेट करेगा कंट्रोल, या तो वो इनहिबिट करेगा या तो स्टिमुलेट करेगा फंक्शन ऑफ, फिजियोलॉजिकल फंक्शन ऑफ द प्लांट. नेक्स्ट, प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स. प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स. प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स आर टू टाइप्स. फर्स्ट वन इज डेल्टिव सब्सटेंसेस. एंड सेकेंड वन इज सिंथेटिक सब्सटेंसेस. Negative substances and synthetic substances.
Natural absorption means endogenesis, means जो plant के अंदर hormones हमारे खुद develop होते हैं, plants के अंदर जो hormones होते हैं उनको हम native substances बोलते हैं. And synthetic substances means exogenous, means जो out of the plant, means जो hormones हमें outer growth के through outer provide कराना पड़े, provide by the outer environment, उन्हें हम synthetic substances बोलते हैं. And native substances means वो प्लांट जो कि हमारे खुद प्लांट के अंदर ही हार्मोन्स का रिलीज हो रहा हो. देयर आर टू मच टाइप ऑफ द हार्मोन बट इन योर सिलेबस 5 मेजर क्लास ऑफ हार्मोन्स class of hormones you study. First one is auxins. Second, cytokinin. Third, gibberellin. These are the 5 major plant hormones: auxins, cytokinins, gibberellins, abscic acid and ethylene. These are responsible for the regulation, stimulation or inhibition of the function in the plant. What is the role of hormones in the plant? Role of plant hormone. Plant hormone का क्या role है? क्यों हम plant hormone की study करते हैं? क्या करता है plant hormone? Plant के development में. First one is regulate cell division. सेल डिवीजन. प्लांट हार्मोन जो है हमारा सेल डिवीजन को रेगुलेट करता है, या तो उसको स्टिमुलेट करेगा या इनहिबिट करेगा. सेल डिवीजन को जो स्टिमुलेट करता है, मींस जो उसको बढ़ाता है सेल डिवीजन को,
for example cytokinins. Second one, it also play an important role in cell differentiation and organogenesis. Cell differentiation means formation of different types of cell from single cell. एक सेल से दूसरे सेल का फॉर्मेशन होना उसी को हम सेल डिफरेंशिएशन करते हैं. तो ये हेल्प करता है हमारा प्लांट हार्मोन एक सेल से दूसरे सेल को डेवलप कराने में. एंड ऑर्गेनोजेनेसिस मींस ऑर्गेन की सिंथेसिस करना. ऑर्गेनोजेनेसिस में भी हेल्प करता है रूट्स स्टेम्स इन सब की सिंथेसिस में भी हमारा प्लांट हार्मोन हेल्प करता है. थर्ड वन इज सेनेसेंस. सिनेंस मींस सिनेंस का मतलब होता है मींस एजिंग मींस मल्टी सेल या ग्रो करना मल्टीप्लाई करने की को स्टॉप कर देना. सेनेसेंस का सिंपल सा मतलब होता है एजिंग. वो सेल जो कि प्रॉपर ग्रो हो चुके हैं या मल्टीप्लाई नहीं हो सकते उन्हें हम सेनेसेंस बोलते हैं सेनेंस सेल्स बोलते हैं. ये इसको स्टॉप कर देता है. सेनेसेंस की वजह से वो मल्टीप्लाई नहीं कर पाते और सेल हमारा ग्रोथ नहीं हो पाता वो स्टॉप हो जाता उस कंडीशन को हम सेनेसेंस बोलते हैं. सेकंड वन इज डॉर्मेसी. डॉर्मेसी का मतलब होता है डॉर्मेसी भी हमारा रेगुलेट होता है बाय द प्लांट हार्मोन्स. मींस जब कोई प्लांट का पार्ट स्टॉप हो जाता है ग्रोथ नहीं हो पाता है उसके आगे को ग्रोथ नहीं हो पाता है उसे हम डॉर्मेंसी कंडीशन बोलते हैं. वहां पे उसकी ग्रोथ स्टॉप हो जाती है उसे हम डॉर्मेंसी कंडीशन बोलते हैं. जैसे सीड डॉर्मेंसी मींस सीड का जर्मिनेशन न हो पाना तो वो हमारा सीड डॉर्मेंसी कहलाता है. तो हमारा प्लांट हार्मोन जो है वो डॉर्मेंसी को भी रेगुलेट करता है. फिफ्थ रैपिंग ऑफ द फूड. प्लांट हार्मोन सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है रैपिंग ऑफ द फूड मींस फूड को पकाने में. फॉर एग्जाम्पल हार्मोन्स इज इथाइलीन. नेक्स्ट वन इज इन प्लांट टिश्यू कल्चर. प्लांट हार्मोन ऑल्सो हेल्प इन द प्लांट टिश्यू कल्चर. प्लांट टिश्यू कल्चर को प्लांट के सेल को कल्चर मीडिया में कल्चर करके उसको एसेप्टिक कंडीशन में हम ग्रो कराएंगे ताकि वो प्रॉपर तरीके से ग्रो हो सके. तो हमारे प्लांट टिश्यू कल्चर में भी प्लांट हार्मोन इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है. और प्लांट हार्मोन हमारा सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स को भी इंक्रीज कराने में हमारा प्लांट हार्मोन भी हेल्प करता है. सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स मींस अल्कलॉइड ग्लाइकोसाइड व्हिच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द थेरेप्यूटिक एक्टिविटी.
Apical dominance means ऊपर वाला part जो हमारा plant का top of the plant वो हमारा regulated होता है by the auxins. These are the plant hormones. Five plant hormones मैंने भी नाम लिखा था, ठीक है. Five plant hormones. Auxins होता है वो control करता है apical dominance means ऊपर वाले plant के regulations को. And control of stem elongation. ये control of stem elongation controlled by or regulated by auxin and gibberellins. Auxin and gibberellins hormones are responsible for the control of stem elongation. And growth of fruit. Fruit का जो growth होता है वो cytokines hormones के through होता है. इसके through control होता है. And ripening of the fruit, fruit का पकना जो है वो ethylene hormones के through regulate होता है. Control of cell differentiation means एक cell से दूसरे cell का formation होना, उसे हम cell differentiation बोलते हैं, which is controlled by auxins. And control of cell division. Cells का जो control होता है, वो हमारा regulated होता है by the cytokines and gibberellins hormones. These both hormones control the cell divisions. And abscissence zone. Abscissence zones वो zone होता है जब हमारे detached हो जाते हैं older fruits and leaves. जब हमारे older fruit और leaf हमारे plant से detached हो जाते हैं, उनसे निकल जाते हैं बाहर, तो उसे हम एब्सिसेंस जोन कहते हैं. एब्सिसेंस जोन हमारा कंट्रोल होता है बाय द एब्सिसिक एसिड एंड इथाइलीन. एंड स्टोमेटल क्लोजर व्हिच इज कंट्रोल्ड बाय एब्सिसिक एसिड. दीज आर द हार्मोन्स व्हिच रेगुलेट आवर अदर फंक्शन. Now plant hormones.
plant hormone promoters. Plant hormone promoters means plant wo hormones jo plant ke part ko promote karta ho, stimulate karta ho. Teen hamare hormones responsible hote for the plant promoter. Ya usko hum plant hormones promoter bhi bol sakte. First one is auxin. Second one is cytokinin. And last one is gibberellin. ये तीन हार्मोन्स हमारे हैं जिनको हम सेल प्रमोटर बोलते हैं या प्लांट प्रमोटर बोलते हैं. ये बेसिकली प्रमोट करते हैं हमारे सेल डिवीजन को, सेल एनलार्जमेंट को, फ्लावरिंग फ्लूइड एंड सीड के फॉर्मेशन को. ये सब हमारा प्रमोट होता है बाय द ऑक्सिन, साइटोकाइनिन एंड गिबरेलिन हार्मोन्स के थ्रू. फर्स्ट वन इज ऑक्सिन. ऑक्सिन जो है वो ग्रीक वर्ड से हमारा डिराइव किया गया है. इन ग्रीक वर्ड ऑक्सिन इज ऑल्सो नोन एज एक्सिन विच मीन्स टू ग्रो. एक्सिन का मतलब होता है टू ग्रो, विच प्रमोट द इलोंगेशन, सेल डिवीजन, सेल डिफरेंशिएशन इसको प्रमोट करता है हमारा. ऑक्सिन का मतलब ही होता है कि टू ग्रो, उसको ग्रोथ को बढ़ाना. ऑक्सिन जो है हमारा दो तरीके का होता है, फाउंड इन टू वे, नेचुरल ऑक्सिन एंड सिंथेटिक ऑक्सिन. सिंथेटिक ऑक्सिन, नेचुरल ऑक्सिन इज इंडोल थ्री एसिटिक एसिड, इंडोल थ्री एसिटिक एसिड. एंड सिंथेटिक ऑक्सिन इज इंडोल थ्री बिट्रिक एसिड, इंडोल थ्री बिट्रिक एसिड एंड नेफ्थलीन एसिटिक एसिड. नेफ्थलीन एसिटिक एसिड, दीज आर द सिंथेटिक ऑक्सिन्स. नेचुरल ऑक्सिन्स मीन्स सिंपल से मतलब है नेचुरल ऑक्सिन वो ऑक्सिन होंगे जो कि हमारे प्लांट के अंदर प्रेजेंट होंगे, उनको हम नेचुरल ऑक्सिन कहेंगे क्योंकि हमारे वो प्लांट के अंदर नेचुरली अवेलेबल है. वो उसके एग्जांपल होंगे इंडोल थ्री एसिटिक एसिड. सिंथेटिक ऑक्सिन जो ऑक्सिन ही होंगे लेकिन वो आउट ऑफ द प्लांट हम उसको प्रोवाइड कराएंगे. फॉर एग्जाम्पल इंडोल थ्री ब्यूट्रिक एसिड एंड नेफ्थलीन एसिटिक एसिड. वॉट इज द फंक्शन ऑफ ऑक्सिन? ऑक्सिन हेल्प टू हेल्प द प्लांट इन इंटरनोड इलोंगेशन सेल, मीन्स स्टेम के लेंथ को बढ़ाता है. ऑक्सिन हमारा सेल डिवीजन में हमारा हेल्प करता है. एपिकल डोमिनेंस में भी हमारा इसका फंक्शन है. ऑक्सिन का प्रमोट करता है एब्सिसेंस. एब्सिसेंस का मतलब मैंने पहले बताया था, वो जोन जो हमारे फ्रूट और हमारे लीव्स को, ओल्डर फ्रूट और ओल्डर लीव्स को डिटैच करता है थ्रू द प्लांट बाय इंड्यूसिंग ऑक्सिन. ऑक्सिन जो हमारा उसको डिटैच करता है. ये ऑल्सो हमारा हेल्प करता है ऑक्सिन हमारा डिफरेंशिएशन ऑफ वस्कुलर टिश्यूज एंड ऑल्सो हेल्प इन स्टिमुलेट द रूट इनहिबिशंस एंड डिले द सेल साइज. इट स्टिमुलेट द सीड जर्मिनेशन. ऑक्सिन हमारा ऑल्सो स्टिमुलेट करता है सीड जर्मिनेशन को. ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल फॉर द मॉर्फोलॉजिकल इफेक्ट एंड टिश्यू डिफरेंशिएशन. इट ऑल्सो हेल्प इन द प्रोडक्शन ऑफ पैंथोकार्पिक फ्रूट. पैंथोकार्पिक फ्रूट मीन्स वो फ्रूट जो हमारा विदाउट सीड जो हमारा डेवलप हुआ हो उसे हम विदाउट सीड फर्टिलाइजर मीन्स फर्टिलाइजेशन के बिना विदाउट सीड सीडलेस फ्रूट को हम पैंथोकार्पिक फ्रूट बोलते हैं. तो पैंथोकार्पिक फ्रूट को डेवलप करने में भी हमारा ऑक्सिन हेल्प करता है. नेक्स्ट इज गिवर साइटोकाइनेस. नेचुरल साइटोकाइनिन्स आर जीएटीन, आइसोफेनिटिन, एमिनोप्यूरिन.
components are kinetin, adenine, 6-benzyl adenine, benzpyridazole. These are the synthetic cytokinins. What is the function of cytokinins? Cytokinins, first of all, cytokinins जो पाया जाता है हमारा young and actively dividing plant में, जो हमारी young plant होते हैं and actively dividing plant होते हैं, उसमें हमारे cytokinins present होते हैं. Cytokinins जो हमारा help करता है regulate and stimulate the cell division, because its cell promote the cell division. Cell के division को regulate करता है या stimulate करेगा, regulate the morphogenesis, plant के morphogenesis को regulate करता है, growth of lateral bud. बट के ग्रोथ को रेगुलेट करता है, क्लोरोफिल सिंथेसिस, प्लांट में क्लोरोफिल सिंथेसिस को ये रेगुलेट करता है, डिले द सेनेसेंस, डिले करता है सेनेसेंस का, मींस जो मल्टीप्लाई नहीं कर पा रहे प्लांट या सेल प्रमोट नहीं कर पा रहे, उस वजह से प्लांट को ये स्टॉप कर देता है या उसको डिले कर देता है. डेवलपमेंट ऑफ एम्ब्रियो ड्यूरिंग नीड फॉर्मेशन एंड सीड जर्मिनेशन, दीज आर द फंक्शन ऑफ साइटोकाइनेस. नेक्स्ट वन इज गिबरेलिन. Gibberellin is the endogenous plant growth regulator. ये भी plant hormone promoters है, जो endogenous plant growth regulators है या promoters है, जो present होता है in young tissue, embryo, germinating seeds and shoots में, and also present in the buds. Gibberellin को हम denote करते हैं by the name of GA. GA or almost by the name of GA, and almost more than 120 gibberellin are present, which is denoted by 120 से भी ज्यादा gibberellin present है, जिसको हम denote करते हैं GA 1, GA 2, GA 3, GA 4 and so on. जो हमारा GA 3 होता है, इसको हम गिबरेलिक एसिड बोलते हैं, जो कॉमनली यूज होता है. गिबरेलिक एसिड बोलते हैं जो कि कॉमनली यूज होता है एज अ गिबरेलिन. नाउ गिबरेलिन इज डिस्कवर्ड बाय द जापानीज साइंटिस्ट हुज नेम इज कुरोशिवा. In 1926, कुरोशिवा करके एक साइंटिस्ट थे जो कि गिबरेलिन की डिस्कवरी किए थे. फर्स्ट ऑफ ऑल, जापान में जब राइस का हमारा वो हो रहा था, फार्मर हमारे राइस को हमारा फीड कर रहे थे, तो क्या हुआ कि नॉर्मल जो हमारे राइस प्लांट थे वो नॉर्मल ग्रोथ हुआ, और जो इस प्लांट में हमारा एबनॉर्मल ग्रोथ हुआ उसको हम फर्स्ट इज डिस्कवर्ड फ्रॉम द प्लांट जापान में. गिबरेलिन जो है हमारा जापान में, जब हम लोग फार्मर जो है हमारे राइस का फार्मिंग कर रहे थे, तो वहां पे क्या हुआ था कि प्लांट में हमारे कुछ राइस के हमारे प्लांट ऐसे थे जो एबनॉर्मल ग्रोथ हुए थे, तो वहाँ पे हमारे एक जापान के साइंटिस्ट थे कुरोशिवा ने फिर उस पर सर्च किया कि ये जो राइस है वो एबनॉर्मल ग्रोथ क्यों हुआ इस राइस में. जब उसने वो सर्च किया तो उसमें देखा ये फंगस जिसका नाम था गिबरेलिया फुजुकुराई करके एक फंगस था जो कि रिस्पॉन्सिबल था फॉर द एबनॉर्मलिटीज ग्रोथ ऑफ द प्लांट, जो कि हमारे राइस के प्लांट में पाया गया था. तो फिर जापान के साइंटिस्ट ने उसको सर्च किया, फिर उसमें देखा कि ये जो फंगस है हमारा जिब्रेलिन फुजुकुराई, इसकी वजह से प्लांट में हमारा जिब्रेलिन नाम का एक हार्मोन्स आता है, एक हार्मोन्स हमारा डेवलप हो रहा है या हार्मोन्स हमारा प्रोड्यूस हो रहा है जो कि प्लांट को एबनॉर्मल सेल प्रमोशन कर रहा है. तो इसको हमारा स्टडी किया गया, जिसको हम अब हार्मोन्स गिबरेलिन हार्मोन्स बोला जाता है. एंड फंक्शन,
What is the function of gibberelline? It promotes the stem elongation, breaking the seed and bud dormancy, seed germination, and also delay the senescence in leaf and citrus food and increase the size of the leaves, and also it also help in the parthomycrisy fruit. पार्थेनोकार्पी फ्रूट मैंने पहले बताया था कि वो फ्रूट जो विदाउट सीडलेस मीन्स विदाउट फर्टिलाइजर जो फ्रूट हमारे डेवलप हो जाते हैं उनको पार्थेनोकार्पी फ्रूट कहते हैं. तो ये इसके प्रोडक्शन में भी हेल्प करता है, ये हमारा वोलेटाइल ऑयल के कंटेंट में भी प्रोडक्शन में हेल्प करता है. तो दीज आर द गिबरेलिन विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द सेल प्रोडक्शन. नाउ सेकेंड इज इथाइलिन. थ्री हमारे प्रमोटर्स हो गए ऑक्सिन्स, गिबरेलिन एंड साइटोकाइन. These three are responsible for the cell promoters. Cell promoters, yeah, hormones, plant promoters. Fourth hormone is ethylene. Ethylene is the simple organic molecule which is present in the form of gas. Ethylene हमारा simple organic molecule है जो प्रेजेंट होता है हार्मोन्स इन द फॉर्म ऑफ द गैस. इसीलिए हम इसको गैसियस ग्रोथ रेगुलेटर्स भी बोलते हैं क्योंकि ये गैस के फॉर्म में प्रेजेंट होता है. इसलिए इस हम हार्मोन्स को वोलेटाइल हार्मोन्स भी बोला जाता है. बेसिकली इथाइलिन जो होता है वो इनहिबिटर्स होता है, इसीलिए इसको इनहिबिटर्स के कैटेगरी में हम स्टडी करते हैं. इथाइलिन जो है बेसिकली हमारा प्रेजेंट होता है राइपिंग फ्रूट, फ्लावर, स्टेम, रूट, ट्यूबर, सीड, लीव एंड और ओवर पार्ट ऑफ द प्लांट. गिबरेलिन का जो हमारा फॉर्मूला होता है C2H4, ये हमारा गिबरेलिन का फॉर्मूला होता है. गिबरेलिन जो है हमारा डिस्कवरी किया गया था बाय गेन इन 1934, फाउंड दैट अ गैस एनवलप फ्रॉम राइप एप्पल. गेन ने 1934 में ये देखा कि इथाइलिन करके एक गैस उन्होंने प्रोड्यूस होते हुए देखा एक राइप एप्पल में, जिसकी वजह से ग्रीन एप्पल उसके अदर साइड जो थे वो भी उसकी वजह से अफेक्ट हो रहे थे. तो उसको जब उन्होंने स्टडी किया तो उन्होंने देखा इथाइलिन नाम का एक गैस, एक हार्मोन्स प्रेजेंट है जिसकी वजह से और भी अदर एप्पल्स हमारे राइप हो रहे हैं. बाद में क्रॉकर ने इसको रिकॉग्नाइज किया और इस हार्मोन्स का नाम दिया इथाइलिन. व्हाट इज द फंक्शन ऑफ इथाइलिन? इट्स हेल्प इन द फ्रूट राइपिंग. ऑब्वियसली बात है इथाइलिन जो है वो फ्रूट राइपिंग में हेल्प करता है. Suppress the stem and root elongation, stimulate the flower and leaf senescence and breaking the dormancy. Now next, fifth hormone is abscisic acid. Abscisic acid is also known as the natural plant inhibitor hormones. So it is also known as the natural plant growth inhibitor hormones. It inhibitors produces by aging leaves. ये inhibitors जो है hormones ये produce होते हैं by the aging leaves. Means वो leaves जो mature हो चुकी हैं या old हो चुकी हैं उनके through fruit and the plant are in stressed condition. मेन जब हमारा प्लांट जो है स्ट्रेस कंडीशन में यानी अनफेवरेबल कंडीशन में हो तब हमारा एब्सिक एसिड हार्मोन जो है वो प्रोड्यूस होता है. इसकी डिस्कवरी जो है एडिकॉट एंड एसोसिएट इन 1963 में फर्स्ट आइसोलेटेड एब्सिन फर्स्ट एंड एब्सिन सेकेंड विच इज नोन एज एब्सिक एसिड. एडिकॉट ने इसको सिंथेसाइज किया जिसको स्टडी इन्होंने 1963 में स्टडी की. इसको फर्स्ट आइसोलेट किया गया था एब्सिसिक फर्स्ट एसिड एंड एब्सिसिक सेकेंड एसिड जिसको कंबाइन करके हम पढ़ते हैं एब्सिसिक एसिड फ्रॉम द कॉटन बॉल. कॉटन बॉल में इसकी इन्होंने स्टडी की थी. व्हाट इज द फंक्शन ऑफ एब्सिसिक एसिड? एब्सिसन ऑफ डिफरेंट ऑर्गन लीव्स फ्लावर फ्रूट. ये जो है हमारा एब्सिसन ऑफ डिफरेंट ऑर्गन में हेल्प करता है, रेगुलेट करता है मीन्स उसको डिटैच करता है. एब्सिसन का मतलब होता है डिटैच करना. जो हमारे ओल्ड प्लांट है ओल्ड फ्लावर है उसको प्लांट के पार्ट से डिटैच करता है. सीड एंड बड डॉर्मेंसी में इनिबिट द गिबरेलिन सिंथेसिस ऑफ अल्फा माइलेज एंड अदर हाइड्रोक्लोरिक एंजाइम. इट आल्सो हेल्प द
inhibition of alpha amylase and hydrochloric enzymes. Shambhunath Group of Institutions, a mentor for glorious transformations.